आइए देखते हैं कि कौन सा जानवर आपको कितनी देर में मार सकता है मजाक से हटके। नंबर 1 किंग कोबरा। किंग कोबरा दुनिया के सबसे खतरनाक सांपों में से एक है, जो कि भूख लगने पर अपने ही प्रजाति के सांप को खा जाता है, और अगर ये किसी इंसान को काट ले तो सिर्फ 25 मिनट में ही इंसान की मौत हो जाएगी। नंबर 2 क्रोकोडाइल। पानी का राजा कहलाया जाने वाला ये जीव अपने मजबूत जबड़े की मदद से किसी भी इंसान को सिर्फ 4 मिनट में मारकर खत्म कर सकता है। नंबर 3 गोरिल्ला। वैसे तो आमतौर पर गोरिल्ला इंसानों पर हमला नहीं करते, लेकिन अगर ये गुस्से में आकर किसी इंसान पर हमला कर दे तो ये उसको 15 मिनट में मौत की नींद सुला सकता है। नंबर 4 से पहले अगर तुम भी एक काले से गोरिल्ला नहीं बल्कि एक अच्छे इंसान हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो, और अपनी फोन की बैटरी परसेंटेज भी कमेंट कर देना। देखते हैं किसकी सबसे ज्यादा है। नंबर 4 लायन। जंगल का राजा कहलाया जाने वाला शेर, जिसकी एक दहाड़ से बड़े जानवर कांप जाते हैं, तो वहीं पर शेर आपको 10 मिनट में दुनिया से विलुप्त कर सकता है।